नमस्कार दोस्तों, रामधारी सिंह दिनकर रचित चांद एक दिन कविता प्रस्तुत है। हट कर बैठा चांद एक दिन माता से यह बोला, सिलवा दो माँ मुझे ऊन का मोटा एक झिंगोला। सन सन चलती हवा रात भर जाड़े से मरता हूँ, ठिठुर ठिठुर कर किसी तरह यात्रा पूरी करता हूँ। आसमान का सफर और यह मौसम है जाड़े का, ना हो अगर तो ला दो कुर्ता ही कोई भाड़े का। बच्चे की सुन बात कहा माता ने, अरे सलोने कुशल करे भगवान लगे मत तुझको जादू टोने। जाड़े की तो बात ठीक है पर मैं तो डरती हूँ, एक नाप में कभी नहीं तुझको देखा करती हूँ। कभी एक अंगुल भर चौड़ा कभी एक फुट मोटा, बड़ा किसी दिन हो जाता है और किसी दिन छोटा। घटता बढ़ता रोज किसी दिन ऐसा भी करता है, नहीं किसी की भी आंखों को दिखलाई पड़ता है। अब तू ही ये बता नाप तेरी किस रोज लिवाएं, सीधे एक झिंगोला जो हर रोज बदन में आए। अब चांद का जवाब सुनिए। हंसकर बोला चांद, अरे माता तू इतनी भोली, दुनिया वालों के समान क्या तेरी मत भी डोली। घटता बढ़ता कभी नहीं मैं वैसा ही रहता हूँ, केवल भ्रमवश दुनिया को घटता बढ़ता लगता हूँ, घटता बढ़ता लगता हूँ। आधा हिस्सा सदा उजाला आधा रहता काला, इस रहस्य को समझ न पाता भ्रमवश दुनिया वाला। अपना उजला भाग धरा को क्रमशः दिखलाता हूँ, एक कम दूज तीज से बढ़ता पूनम तक जाता हूँ। फिर पूनम के बाद प्रकाशित हिस्सा घटता जाता, 15वां दिन आते आते पूर्ण लुप्त हो जाता। दिखलाई में भले पड़ूं ना यात्रा हरदम जारी, पूनम हो या रात अमावस चलना ही लाचारी। चलता रहता आसमान में नहीं दूसरा घर है, फिक्र नहीं जादू टोने की सर्दी का बस डर है। दे दे पूनम की ही साइज का कुर्ता सिलवा कर, आएगा हर रोज बदन में इसकी मत चिंता कर। अब तो सर्दी से भी ज्यादा एक समस्या भारी, जिसने मेरी इतने दिन की इज्जत सभी उतारी। कभी अपोलो मुझको रौंदा लूना कभी सताता, मेरी कंचन सी काया को मिट्टी का बतलाता। मेरी कोमल काया को कहते राकेट वाले, कुछ ऊबड़ खाबड़ जमीन है कुछ पहाड़ कुछ नाले। चंद्रमुखी सुन कौन करेगी गौरव निज सुषमा पर, खुश होगी कैसे नारी ऐसी भद्दी उपमा पर, ऐसी भद्दी उपमा पर। कौन पसंद करेगा ऐसे गड्ढों और नालों को, किसकी नजर लगेगी अब चंदा से मुख वालों को। चंद्रयान भेजा अमरीका ने भेद और कुछ हरने, रही सही जो पोल बची थी उसे उजागर करने। एक सुहाना भ्रम दुनिया का क्या अब मिट जाएगा, नन्हा मुन्ना क्या चंदा की लोरी सुन पाएगा। अब तो तू ही बतला दे माँ कैसे लाज बचाऊं, ओढ़ अंधेरे की चादर क्या सागर में छिप जाऊं, सागर में छिप जाऊं। आप सभी का धन्यवाद इस कविता को सुनने के लिए। बताइए कविता कैसी लगी। जय हिंद जय भारत।